काश तुम आ जाते। कहाँ गए तुम हृदय विशाल, टूटे मन मोती माला बनाते। काश जहाँ हम बिखर गए थे, मेरे टुकड़े चुनने तुम आ जाते। भावों की अविरल धारा में सहज ही संग संग बहते जाते। दो किनारों से अलग अलग हम मिलते नहीं पर साथ निभाते। हो विस्तृत प्रेम का अनंत आकाश, हो विस्तृत प्रेम का अनंत आकाश। तुम चंद्र मुझ क्षितिजा को सजाते। पथ होते भले विलग विलग ही, पर अनंत तक साथ हम जाते। प्रेम की कहाँ कोई सीमा रेखा, प्रेम की कहाँ कोई सीमा रेखा। ना जीवन मृत्यु ना लेखा जोखा, मैं अमर प्रेम की गाथा लिखती। मैं अमर प्रेम की गाथा लिखती, तुम प्रेम में भाषा बन जाते। कहाँ गए तुम हृदय विशाल, टूटे मन मोती माला बनाते। काश जहाँ हम बिखर गए थे, मेरे टुकड़े चुनने तुम आ जाते। काश तुम आ जाते। नदी से समुद्र की ओर, नदियाँ जिन्होंने हमेशा ही मधुर प्रेम संगीत बजाया है और सदैव समर्पण भाव से बहती रही हैं, शांत निश्चल प्रेम से पूर्ण अपना स्वरूप लिए बहती रहती हैं। पर उनके साथ कौन बहा है? वो किनारे जिन्होंने दंभ भरा सदैव कि उनके होने से ही जैसे नदियों का अस्तित्व है, वो साथ बह सके हैं क्या? उनके नदी तो बिना बांध के भी बह लेती है, पर बिना नदी के बांध का क्या अस्तित्व? एक मिट्टी का ढेर भर, या वो कश्ती जो नदी के सीने को चीरती इधर से उधर हो जाती है, अपना किनारा आते ही वो भी निकल जाती है नदी का साथ छोड़। कौन बहता है नदी के साथ? सबके लिए बहती है नदी। नदी के लिए कौन बहा है? सब उसके जीवन में आए, अपना अपना स्वार्थ सिद्ध किया, अपने हिसाब से उससे प्रेम किया और उसे छोड़कर जाते रहे। नदी तो अकेली ही रही हमेशा ही, इसीलिए वो फिर समंदर का स्वरूप धारण करती है और सबका त्याग कर देती है, किनारों का भी, जिन्होंने प्रेम का आडंबर देकर आजीवन उन्हें कैद कर रखा होता है। समंदर के स्वरूप में वो फिर किसी को ग्रहण नहीं करती। नदी के स्वरूप में जो विसर्जित अस्थियों को भी ग्रहण कर लेती है, समुद्र के रूप में वो माणिक मोती भी संसार को लौटा देती है। धारण करती है तो बस उसी खारेपन को जो आजीवन उसे इस संसार ने दिया होता है। लोग आते हैं अपने दुख लेकर, अपने पाप लेकर नदी के पास, और उसकी शीतलता में अपने समस्त पाप ताप छोड़ जाते हैं। नदी बहती रहती है सबके भार लिए, कहाँ कोई आता है उसकी धाराओं से बतियाने। शांत स्थिर नदी जो प्रेम का आलिंगन स्वरूप होती है, वहीं समुद्र के स्वरूप में वो संसार से प्राप्त अस्वीकृतियों की हुंकार भरने लगती है। कहते हैं जिनके पास जो होगा वही वो संसार को बांटेगा, और आप जो देंगे वही पाएंगे। मधुरता प्रेम से हुई खाली नदी समुद्र बन हो गई खारी नदी, और कुछ इसी तरह एक स्नेहमय स्त्री स्नेहहीनता का स्वरूप धारण कर लेती है। मोम की तरह कोमल मन पाषाण के गुण का वरण कर लेता है। यही तो है सफर आस्तिक से नास्तिक का, मोह से निर्मोह का, प्रेम से उदासीनता का। कवित मन अकवित की ओर।